इन जानवरों की खूबियां किसी सुपर पावर से कम नहीं। नंबर 1, वुडपैकर। वुडपैकर 1 सेकंड में 20 बार लकड़ी पर स्ट्राइक करता है और हर बार इसके सिर को 1400 जी का फोर्स सहन करना पड़ता है। कंपैरिजन के लिए इंसान 10 जी में बेहोश हो जाता है और साथ में इनके पास अपनी चोंच से 4 गुना लंबी जीभ भी है, जिसे कि अपने स्कल के पीछे लपेटे रखते हैं। नंबर 2, आउल। उल्लुओं की सुपर पावर आपको इनकी नाइट विजन वाली आंखें लगती होगी, लेकिन असल में शिकार करने के लिए सबसे ज्यादा ये अपने कानों का इस्तेमाल करते हैं। उल्लुओं के कान डॉग से भी ज्यादा सेंसिटिव है, जो कि जमीन के नीचे चल रहे चूहे की आवाज 20 मीटर दूर से भी सुन सकते हैं। लेकिन इन्हें एक प्रॉब्लम होती है, सिर में इतने सेंसर, बड़ी आंखें, कान और भेजे की वजह से ये